हेलो दोस्तों, आज हम जा रहे थे गंगादास जी के मेले में। जो संत गंगादास जी हैं, उन्होंने अपनी गद्दी नारायण दास जी महाराज को सौंप दी थी। उन्हीं के उपलक्ष्य में यह मेला लगता है। यहाँ पर उनका मंदिर भी, भव्य मंदिर भी बना हुआ है और यहाँ पर काफ़ी झूले थे। अलग अलग गाँव से अलग अलग लोग आ रहे थे झूला झूलने के लिए। हमने भी काफ़ी मस्ती करी और हमें यहाँ झूला झूल के काफ़ी मज़ा आया। हमने काफ़ी चीज़ें खरीदी। आप लोग जानते हैं, अगर आप लोग भी कभी गांव के मेले में गए हो तो आप अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। यहाँ आप देख सकते हैं कि जगह जगह झूले झूलने के लिए लोग काफ़ी दूर से आए हुए थे और प्राकृतिक सौंदर्य इतना था कि शाम ढलते ही जैसे सूरज ढल रहा था, उसकी किरणें इस मेले को और भी भव्य सुंदर बना रही थी।